दोस्तों नमस्कार, सुप्रभात। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों के हमारे YouTube चैनल आकाश हेल्थ केयर सेंटर में। और मैं हूं आप सबका दोस्त डॉक्टर जेके सिंह। आज का विषय है भृंगराजासव सिरप। यह एक आयुर्वेदिक सिरप है और इसे कई जड़ी बूटियों के मिश्रण से तैयार किया जाता है। इस दवा का उपयोग से सभी तरह के खांसी, फेफड़ों की समस्या, दामा, ब्रोंकाइटिस, बलगम, जुकाम, यह सभी बीमारियां इस दवा से ठीक होता है। इसके अलावा फेफड़ों में यह दवा ताकत और ऊर्जा प्रदान करता है, फेफड़ों को मजबूत बना देता है। झड़ते हुए बालों को यह दवा रोकता है और असमय सफेद होने वाले बालों को यह दवा काला करता है, घना करता है और मजबूत बना देता है, रूसी को दूर करता है। इसके अलावा त्वचा संबंधी रोग, दाद, खाज, खुजली, उकवत, एक्जिमा, दिनाय, मुहासे, सोराइसिस, इन सभी बीमारियों को यह दवा ठीक करता है। पाचन विकार को मजबूत बना देता है। इस गैस, अपच, अफरा, कब्ज इत्यादि को यह दवा ठीक करता है। लीवर को मजबूत बना देता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है। रक्तलपता यानी खून की कमी, कमजोरी, बेचैनी, घबराहट को यह दवा दूर करता है। दोस्तों इस दवा का डोज 10 से 15 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद बराबर पानी मिला करके लेना चाहिए। मधुमेह के रोगी, उच्च रक्तचाप वाले रोगी, दूध पिलाने वाली महिला और गर्भवती महिला को अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार इस दवा का सेवन करना चाहिए। अधिक जानकारी हेतु हमारे नंबर पे कॉल करें या हमसे मिलें। अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आप लोग इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।